जिसकी बच्ची है भाई वही खेलो, इस खांसी के मरीज से बच के खेलना। अरे किसका नंबर है, पहुंचो भाई। अबे वो खांसी का मरीज सही से बॉल करेंगे, बल्ला मारो फेंक के तेरे में। सॉरी भाई सॉरी, आपकी बात सही। ये भगवान क्या जुल्म है। चल भाई खेल, भाई खेल, आप सही कराऊंगा।